अरे सौरभ भाई, मैंने सुना ये महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने रेडी रेकनॉर रेट बढ़ा दिया है। हाँ 4.39% से। बाय द वे होता क्या है? हाँ मैं आपको रेडी रेकनर रेट यानी गवर्नमेंट द्वारा तय की गई मिनिमम प्रॉपर्टी वैल्यू, जिसके नीचे कोई भी प्रॉपर्टी ट्रांजैक्शंस नहीं हो सकते। तो बात करते हैं इसके इम्पैक्ट की। रेडी रेकनर रेट बढ़ने से आपकी स्टैम्प ड्यूटी और रजिस्ट्रेशन चार्जेस बढ़ जाते हैं, आपके प्रॉपर्टी की वैल्यू भी इंक्रीज हो जाती है, होम लोन एलिजिबिलिटी में भी इसका असर पड़ता है और रीसेल फ्लैट वैल्यू में भी इसका इम्पैक्ट पड़ता है। शेयर करो ये इन्फॉर्मेशन अपने दोस्तों के साथ जो प्रॉपर्टी बाय कर रहे हैं और फॉलो अस फॉर मोर अपडेट्स।